हर साल की तरह इस साल भी पिंड खट खट खुरद स्थान निर्मल कुटिया विखे प्रसिद्ध गायक रेशम सिंह रेशम वालों डॉक्टर अंबेदकर चेतना सुसायटी बंगा ते बाबा जवाहर सिंह सुसायटी दे सहयोग नाल अखां दा नौवां फ्री ऑपरेशन कैंप ते जनरल चैकअप कैंप लगाया गया। ਇਹ ਕੈਂਪ ਸਵੇਰੇ 9 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਸ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਦੁੱਗਲ ਹਸਪਤਾਲ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਜਨਰਲ ਚੈੱਕਅਪ ਡਾਕਟਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਚੰਦ ਦੀ ਸਮੂਹ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਕਤਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹੇ ਸਨ। ਇਸ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ 600 ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਵਾਇਆ ਅਤੇ 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਬੱਸ ਰਾਹੀਂ ਦੁੱਗਲ ਹਸਪਤਾਲ ਲਿਜਾ ਕੇ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾ ਲਿਆ ਕਿ ਪਿੰਡ ਖਟਖੜ ਖੁਰਦ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੈਂਪ ਅਤੇ ਜਨਰਲ ਮੈਡੀਕਲ ਕੈਂਪ ਲੱਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਸਰਦਾਰ ਰੇਸ਼ਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰੇਸ਼ਮ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਬਲਵੰਤ ਕੌਰ ਬੜੈਚ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਸਾਲ ਇਹ ਕੈਂਪ ਲਗਾਉਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਲਗਾਤਾਰ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਪਿੰਡ ਜਿੰਨੇ ਆ ਖਟਖੜ ਖੁਰਦ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦੇ ਹੋਰ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆ ਉਹ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦਾ ਲਾਭ ਲੈਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਸ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕੈਂਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸਵੇਰੇ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਚੈੱਕਅਪ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣੇ ਆ ਉਹ ਮਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਗਲਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣਾ ਆ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਸੀ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸੀ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਆ, ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਜੀ ਆਪਣਾ? ਮਹਿਤਪੁਰ ਡਨੀ। ਮਹਿਤਪੁਰ ਡਨੀ ਆ, ਅਤੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ, ਕੀ ਚੱਕਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਤੁਸੀਂ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਆ? ਅਤੇ ਚਿੱਟਾ ਮੋਤੀਆ ਸਿਖਾਈ ਦੋਨੋਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਲੈਂਸ ਪੈਣਾ। ਅਤੇ ਕੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਤਾ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ? ਬਿਲਕੁਲ ਸੈਟਿਸਫਾਈ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ? ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀ। ਕੋਈ ਕਮੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ? ਨਹੀਂ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਹਾਂਜੀ ਮਾਤਾ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਾ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ? ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਕਿਹਾ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ? ਹਾਂ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸਾਨੂੰ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣਾ? ਹਾਂਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਂ ਜੀ ਆਪਣਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਨਵਲ ਕਿਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ, ਬੰਗਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ। ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰੋਪਕਾਰ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਔਰ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ੇ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰਬੰਧ, ਲੰਗਰ ਦਾ, ਸੇਵਾ ਦਾ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ। ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਆ, ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਮੇਰੇ 27 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਆਇਆ ਸੀ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਉਦੋਂ ਸ਼ੂਗਰ ਵੱਧ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਦੱਸਿਆ ਸੀ। ਹੁਣ ਫਿਰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ, ਸ਼ੂਗਰ ਅੱਜ ਠੀਕ ਰਹੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਤਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ? ਬਿਲਕੁਲ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਔਰ ਸੇਵਾ ਭਾਵ ਪੂਰਾ ਆ, ਔਰ ਸੰਗਤ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦੇਖਭਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਜਿਹੜਾ ਰੇਸ਼ਮ ਸਿੰਘ ਰੇਸ਼ਮ ਜੀ ਦਾ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਦਾ ਜੋ ਉਪਰਾਲਾ ਆ? ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਮਰ ਦਰਾਜ ਵਾਸਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੈਂਪ ਲੱਗਦੇ ਹਨ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਇੱਥੇ ਭਲਾ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਸੰਗਤ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਭਲਾ ਹੋਵੇ। ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਾਂ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰੇਸ਼ਮ ਸਿੰਘ ਰੇਸ਼ਮ ਜੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਹੈ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬੜਾ ਲਾਭ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਉਪਰਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ
खटखट खुरद के नाल लगते पिंड जिहड़े आ इस कैंप का बहुत लाहा लै रहे आ। तो आप होर भी साढ़े नाल सिंह साहब बैठे आ, उन्होंने नाल गलबात करांगे। तो बाबा जी केड़ा पिंड अपना जी? मेरा जी पूनिया, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह जी। केड़ा पिंड अपना? पूनिया जी। पूनिया, ठीक है जी। पहली बारी आए इस कैंप? पहली बारी। तो किदा लगा इस कैंप दे विच आके? आपो दा क्या कहन दीआं बातां, इन्हां नूं प्रचार करदे नूं भी 3 दिन हो गए। ठीक है जी। गड्डी जांदे नूं पिंड, ठीक है जी। बहुत पिंड ने 40-50 पिंड फिरे होणगे, ठीक है जी। हुण संगत भी काफ़ी हो गई अज, ठीक है जी। गुरु ने रौनकां लातीआं, ठीक है जी। प्रबंध बहुत हाले दा, ठीक है। जिन्ना जाणी जिन्नी सिफत कर ली उन्नी थोड़ी। गायक रेशम सिंह रेशम ते उन्हां दी समुची टीम ने कैंप दौरान अपनी सेवा दी ड्यूटी बहुत ही वधिया तरीके नाल निभाई। इस मौके गुरु घर का अतुट लंगर भी वरताया गया। रेशम सिंह रेशम ते होर पतवंतियां ने गलबात करदिया कैंप बारे जानकारी सांझी कीती। कैंप बारे जी बहुत वधिया रहा, कैंप वध चढ़ के रिस्पोंस रहा, जिन्ने भी पेशेंट आए बहुत खुश गए आ, सारे नूं दवाइयां वंडियां फ्री, और हर साल सेवा करन दा मौका दिता जावे। लगभग 625 पेशेंट देखे, जिन्हां चों 100 पेशेंट स्क्रीन करके फाइनलाइज किए, जिन्हां दा ऑपरेशन जिस तरह किया गया उस तरह ही होया जाएगा, और थोड़े सहयोग के नाल सब कुछ वधिया रहा, स्नैक्स और लंच भी बहुत अच्छे से। सो दोस्तों, मैं तुहाडा अपना कुल्ला सरेहाले वाला, अज मेरे वास्ते बहुत माण वाली गल है, कल्ला मेरे वास्ते नहीं साढ़े इलाकों वासी सारे सिंह वास्ते माण वाली गल है कि 1980 तो मैं अपने वड्डे वीर रेशम सिंह जी रेशम इन्हां दे नाल मिलता रहा, असीं इकट्ठे प्रोग्राम करते रहे हैं। सो इन्हां ने उदों तो लैके जब मैं दुख देखा अपनी मिठी ते सुरीली आवाज़ दे नाल जो संगीत की सेवा की है वह सारी दुनिया जान रही है, सारा इलाका जानता है, पूरे वर्ल्ड में इन्होंने नाम कमाया। सो जिहड़े इन्हां दे गीत होंदे सी परिवारक गीत होंदे सी, और जदों पता लगता भी रेशम सिंह रेशम एंड पार्टी ने आना, तो लोग मतलब ट्रैक्टरां ते बैठ के ट्रालियां ते बैठ के साइकलां ते ऐ आ जांदे, बहुत वड्डे वड्डे खाड़े लगते सीगे। यह गल मैं 1980 दी उहदे नेड़े तेड़े दी कर रहा। सो उदों इन्हां ने वह ते मल्लां संगीत में जो मारियां मारियां, अज बहुत माण वाली गल है कि बाहर सत समुद्रों पार अमेरिका में चले गए, उत्थे जाके इन्होंने जो अपनी नेक कमाई दसा इन्हां दी किरत कमाई की है, वो इन्हां दे जिहड़े अंदर जज्बे है, जो इत्थे मैं इन्हीं कलाकारी राहीं लोगों की सेवा की सी, समाज में सेध देने की गल की सी, उत्थे जाके इन्हां ने दसा नौहां दी किरत कमाई करके लोगों का गरीबों का और बेसहारियां का वो भला करन वास्ते इन्होंने सोचिया, मन में ठान लिया कि मैं लोड़वंदा की सेवा करनी है। सो इन्हां दे मन में आया, तो मेरे हिसाब न एतकी 9वां अखां का कैंप है। कैंप तो मैं होर भी बहुत देखे लगते, पर इतने रिकॉर्ड तोड़ बहुत दुनिया इलाके की बंगा शहर के आले दुआले इलाके की दूर तोड़ काफ़ी संगत आई है, तकरीबन 700 के करीब इतने अज अखा के चैकअप हुए हैं, तो नाल ही फ्री जनरल मैडिकल कैंप भी लग्या, बॉडी के चैकअप हुए ने। सो ये सारा खर्चा करते हैं, पर इन की यह लगन है, इन्हों की सेवा भावना है, परमात्मा ने इन्हों की जिदा की सोच सी ना उदा का इन्होंने फल भी दिता, इन्हों किसी गल की कमी नहीं, पूरी दुनिया च नाम है, दुनिया जानती है रेशम सिंह रेशम। पहले तो एज ए कलाकार लोग जानते हैं, हूँ एक समाज सेवी के तौर पर भी जानते हैं। सो मेरे वास्ते कलाकार होने के नाते साढ़े सारे कलाकार वीर, क्योंकि मैं इस इलाके ने संबंधित रहा, सो सानू बड़ा माण है, बड़ा प्राउड है। सो मैं पूरी इस गल की इच्छा भी रखदा, आशा भी करदा कि इस तरह मेरा भी सेवा करता रहूगा। साढ़े सारे कलाकारों रल के वैसे इदा के उपराले करने चाहिए ने, क्योंकि ये जी सेवा है गरीबों की सेवा है, या अखा की सेवा, सैने कहना अखा ही जहान है, जे अखा गई तो समझ लो जहान तो नेरा होगा। सो जे एडा वड्डा पुन कर रहे हैं, दुनिया दिखा रहे हैं, जिन्हें अखा बढ़ते हैं, 100-100 दुआवां देंगे ने, असीसा देंगे ने। सो मेरी दुआ उस मालक अगे कि मेरे वीर रेशम सिंह रेशम ऐसे तरह चढ़दियां कलां विच रखे, ऐसे तरह सेवा करते रहन। धन्यवाद। सरदार रेशम सिंह जी रेशम, उन्हों का बहुत बहुत धन्यवादी हाँ कि जेडे प्रदेश विचों आके अपने देश के लोगों की गरीब लोगों की सेवा करने लई हर बार तत्पर रहिंदे हैं, वो बधाई दे पात्र हैं कि अज का कैंप बहुत कामयाब कैंप रहा है। उन्होंने ये साडा 9वां कैंप से, इस तो पहला जोड़े 8 कैंप है उन्होंने असी लगभग 70 के करीब मरीजों के ऑपरेशन लैंस पाए जाते सन, तो हूँ इस वेले इन्होंने 84 पेशेंट के असी लैंस लिए सिलेक्ट किए हैं, कुछ जैग लेजर वाले केस है, कुछ छोटे ऑपरेशन वाले 5 केस है, टोटल 99 केस जोड़े है वो इतों अज सेवा इस कैंप का मतलब फायदा उठाया। उन्होंने उधर जनरल चैकअप कैंप में भी काफ़ी डॉक्टर ने मरीजों की
देखभाल मतलब एग्जामिन किया उन्होंने और दवाइया भी फ्री दी गई। लंगर की सेवा तो हर साल बाबा जिता सिंह जी बरकत जी की कृपा न निर्विघन चलती है, हूँ भी चल रही है। सो असी सोसायटी वालों श्री रेशम सिंह जी रेशम उन्होंने परिवार से उन्होंने होर संगी साथियों अपने दिलों बधाई देंदे हुए कामना करते हैं कि परमात्मा इन्हों परिवार को इन्हों लंबी उम्र बख्शे, तंदुरुस्तियाँ बख्शे, तो गांह सेवा करता होर बल बख्शे। पंजाबी गायक रेशम सिंह रेशम वालों अखा का ऑपरेशन कैंप और जनरल मैडिकल चैकअप कैंप जिहड़ा आ इह साडा इह नौवां कैंप सीगा। इस तो पहला जिहड़ा आ जिन्ने भी असी कैंप लाए आ इस वार दी जिहड़ी इहदे विच मरीज़ आए आ उह पहला नालों जिहड़े आ उह दुगणे आए आ। ते जदों भी मैं पिंडां दे विच इन्हां वल्लों दित्ती सेवा जिहड़ी मैं लै के जांदा सीगा, मैं आम तौर पर गरीब लड़कियों के ब्याहों पर जां कोई मरीज़ कोई क्रोनिकल डिजीज दे नाल कोई इफेक्टेड हैगा आ मैं उन्होंने उदे तक सहायता पहुँचा जाता सी। तो मैं पिंडां दे विच देखदा सीगा कि बहुत सारे लोगों के जिहड़े आ उह अखां इस करके खराब हो गई कि समय सिर जिहड़ा उन्हां दा ऑपरेशन नहीं कराया गया अखां दा। ते उह जदों मैं इन्हां दे नाल गल सांझी कीती आ ते उदों तो असीं लगातार जिहड़ा आ इह अखां दा ऑपरेशन कैंप जिहड़ा आ लगाउंदे आ रहे हैं। और इस तो बिना जिहड़ा गरीब लड़कियों के ब्याहां ते जां स्कूलों के विच जिहड़ा बच्चों के लिए कापियां किताबां उन्हां दी फीस और कुछ बच्चे असीं उह अडॉप्ट कीते आ जिहड़े जिन्हां नूं असीं कॉलेज की पढ़ाई तक जिहड़ा उन्हां दी सहायता करदे आ जिहड़े पढ़न वाले बच्चे ने, ते उह इस तरह का जिहड़ा लगातार चलता आ रहा। ये जिन्नी भी सहायता आ ये सारी दी सारी गायक रेशम सिंह रेशम वालों आ रही है और डॉक्टर अंबेदकर चेतना सोसायटी ते बाबा जवाहर सिंह सेवा सोसायटी खटकड़ खुरद जिहड़ी कि हुणे हुणे होंद दे विच आई है। ते उह सारे जाणे आ इन्हां दे असीं सहयोगी हाँ, सारे सेवा जो भी आ सारी इन्हां वालों आ रही आ। मैं रेशम सिंह रेशम का इन्हां दी लंबी उम्र की इन्हां दे लई कामना करदा और जिहड़ी बाकी दी सारी टीम है जिन्हां ने भी साडा इस कैंप दे विच सहयोग दिता मैं उन्हां सारियां दा बहुत जोर ज़्यादा धन्नवादी हाँ। धन्नवाद। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। जी मैं गायक रेशम सिंह रेशम जो साडा अज दा इह कैंप आ बड़ा सक्सैसफुल रहा ते इहदे विच संगत जिहड़ी आ क्योंकि मैं हले फरवरी विच गया सीगा, फरवरी विच कैंप लाया सीगा ते इह दूजा कैंप आ जी साल दा जिहड़ा हैगा साडा ना, ते इह बड़ा सक्सैसफुल रहा ते हज़ार दे तकरीबन लगभग इत्थे जो संगत आई आ ते उहदे विचों जो मतलब जिहड़ी चैकअप हुई हैगी आ अपने 600 प्लस मतलब हो गए हैगी आ। ते साडे दुग्गल आई होस्पिटल तो जिहड़े डाक्टर आउंदे ने बड़े माहर अखां दे डाक्टर जिहड़े ने, ते साडे बंगिआं तो जिहड़े कश्मीर चंद जी ने उन्हां दी टीम हैगी आ उह भी बड़े मशहूर डाक्टर ने, ते होर भी जिहड़े इत्थे काफ़ी मतलब जनरल चैकअप कीता एक्ती असी नाल ECG जिहड़ी आ उह भी कीती आ जी। हाँ जी, ते दवाइयां फ्री आ जी, ते सब असी संगत दा धन्नवाद करदे आ, जो डॉक्टर अंबेडकर चेतना सोसायटी उन्हां दा धन्नवाद करदे आ, बाबा जवाहर सिंह जी सेवा सोसायटी खटकड़ खुरद उन्हां दा धन्नवाद करदे आ जी। ते खास करके मैं तो यही कहूँगा मैं शंकर जी का धन्नवाद बहुत बहुत करदा आ, ये बड़ी दौड़ भज करदे आ साडे डॉक्टर वेद प्रकाश जी, ते मैं बहुत बहुत संगत दा भी वेलकम करदा आई आ जिहड़ी, ते जिहड़े सहयोगी ने उन्हां दा अपने नगर निवासियों का सारिया का धन्नवाद करदा जी। धन्नवाद। क्योंकि तुसीं एक बड़े पुराने अरसे तो जिहड़े एक गायकी लाइन दे नाल भी जुड़े हो, तो मैं चाहूँगा कि जे दो बोल हो जाण इस मौके पर, क्योंकि ये भी एक बहुत खुशी की गल भी है कि तुहाडे वर्गे जिहड़े वो लोग जिहड़े उपराला कर रहे हैं, तो वह जो उपराले का जिहड़े गरीब लोग आ मजबूर लोग आ वो जिहड़े इस उपराले का जिहड़ा लाभ उठा रहे हैं। क्योंकि एक जिहड़ी तुहाडी खासियत है जिहड़ी गलबात सब तो वधिया कि तुसीं जिहड़ा अपनी किरत कमाई दे विचों दसवंध चों सारा ये कार्ज जिहड़ा करदे हो किसी नाल ग्राही नहीं करदे, ये एक बहुत वड्डी जिहड़ी आ वो विशेषता है इस कैंप की। तो मैं चाहूँगा कि तुसीं दो बोल जरूर संगतां नाल सांझी करो। हाँ, मापे ही सिखाउंदे इत्थे मल मारनी होर तां सिखाउंदे हेरा फेरी मित्रो, मापे ही सिखाउंदे इत्थे मल मारनी
होर तो सिखाते हेरा फेरी मित्रो मां बिना मिलता ना प्यार असली बापू बिना मिले ना दलेरी मित्रो मां बिना मिलता ना प्यार असली बापू बिना मिले ना दलेरी मित्रो। ये कैंप मिठिया मिठिया यादा छड़दा होया संपन्न हो गया।